बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाजरीन, अस्सलाम वालेकुम। अल हुसैनी दवाखाना में हकीम साजिद महमूद आपकी खिदमत में हाजिर है। नाजरीन, मेरी आज की ये वीडियो उन लोगों के लिए है जिनको मौसमी तब्दीली की वजह से नज़ला, ज़ुकाम, खांसी और केरे की शिकायत हो जाती है। हमारे पास बहुत से ऐसे लोग आते हैं जिनको मौसमी तब्दीली की वजह से छींकें आना शुरू हो जाती हैं और उनको खांसी और कीड़े की शिकायत शुरू हो जाती है। मेरी आज की वीडियो उन लोगों के लिए है जिन लोगों को पुराने से पुराना नज़ला है, ज़ुकाम है और वो तेज़ खुशबू की वजह से परेशान हो जाते हैं। ज़रा सी तेज़ खुशबू सूंघते हैं तो फ़ौरन छींकें आना शुरू हो जाती हैं। या वो लोग जिनको बहुत ज़्यादा बलगम की शिकायत है और सांस लेने में दिक्कत आती हैं और उनकी सांस की नालियों में सोजिश पैदा हो चुकी है और वो मौसम की तब्दीली की वजह से परेशान हो जाते हैं। आज की इस वीडियो में मैं एक ऐसा नुस्खा बताऊंगा, घरेलू और आसान नुस्खा बताऊंगा, जिसके इस्तेमाल से इंशाल्लाह ताला आपका ये मसला हल हो जाएगा। जिन लोगों को खांसी की वजह से फेफड़ों की नालियों में सोजिश हो चुकी है या जिन लोगों का केरा बहुत ज़्यादा गिरता है, किसी दवाई से आराम नहीं आता, और ऐसे लोग जो नज़ला ज़ुकाम की वजह से परेशान हैं और ज़रा सी सर्दी स्टार्ट होती है या मौसम तब्दील होता है तो फ़ौरन छींकें आना शुरू हो जाती हैं, छींकें आकर उनका बुरा हाल हो जाता है। आज की इस मुख्तसर सी वीडियो में एक ऐसा मुख्तसर सा नुस्खा आप लोगों के लिए मैं बताने जा रहा हूँ। नुस्खा क्या है? आपने अदरक का पीस लेना है तकरीबन 1 इंच के बराबर, और आपने 3 लौंग लेने हैं, और मलट्ठी का पीस लेना है आपने तकरीबन 3 इंच के बराबर, और नाजरीन दारचीनी आपने लेनी है तकरीबन 2 इंच के बराबर। आपने इन तमाम अज्जा को तकरीबन 1.5 कप पानी में पकाना है, और जब तकरीबन 1 कप रह जाए 10 से 15 मिनट पकाने के बाद आपने इसको पुन छान लेना है और इसमें 1 चम्मच शहद मिला के आपने खाना खाने से तकरीबन आधा घंटा बाद इस्तेमाल करना है। आप इसको 2 टाइम इस्तेमाल कर सकते हैं और ये खाना खाने से पहले भी इस्तेमाल किया जा सकता है। ये इतना ज़बरदस्त घरेलू नुस्खा है और जो अज्जा मैंने बताए हैं वो तकरीबन हर घर में मौजूद होते हैं और आपको बाजार से लाने की भी ज़रूरत नहीं है। इसके इस्तेमाल से आपकी जो कुव्वत मदाफ़त है वो बहुत ज़्यादा बढ़ेगी, और जिन लोगों को डस्ट एलर्जी का मसला है और जिन लोगों के फेफड़ों से बलगम किसी दवाई से खारिज नहीं होती, इंशाल्लाह ताला आप 1 हफ्ता इस्तेमाल करें और देखना आपके जो फेफड़ों में बलगम जमी हुई है वो भी इंशाल्लाह ताला खारिज हो जाएगी। ये बहुत ही ज़बरदस्त नुस्खा है। मेरी आज की ये मुख्तसर सी वीडियो आप लोगों के लिए बहुत मुफीद है। ये जवान भी इस्तेमाल कर सकते हैं, बूढ़े भी इस्तेमाल कर सकते हैं। ये हाई ब्लड प्रेशर वाले और शुगर वाले मरीज़ भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त नुस्खा है। और जिन लोगों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया उन लोगों से रिक्वेस्ट है कि मेरा चैनल सब्सक्राइब करें, मेरी वीडियो को लाइक करें और शेयर करें। कोई भी तैयारशुदा दवाई मंगवानी हो, किसी किस्म का मशवरा करना हो तो आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पर भी रब्ता कर सकते हैं। मेरा व्हाट्सएप नंबर है 0321 6405 606। शुक्रिया।